अरे बच्चों, यहाँ पर क्या है? अरे इतने सारे खिलौने यहाँ पर पड़े हुए हैं और कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या है। चलो पहले इसको क्लीन कर कर हम लोग देखते हैं कि ये आखिर इतने सारे जानवर यहाँ पर कैसे गंदे हो गए, है ना बच्चों। और यहाँ पर हमारे पास पानी है, तो इस पानी में इसको इस क्लीन करेंगे। चलो देखते हैं क्लीन करके कि इस में कौन कौन सा जानवर है, क्योंकि इसे तो समझ में भी नहीं आ रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, यहाँ से इसे उठाते हैं और इसे हम क्लीन करेंगे, है ना बच्चों। तो चलो चलो क्लीन करते हैं। चलो हो बूम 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 बूम, ओ सकल का बूम बूम, क्लीन हो जाओ। और समझ में आएगा जब भी तो क्लीन होगा तब। वाह, ये तो चीता है बच्चों। ओहो, अरे ये तो चीता है बच्चों, है ना। ये तो जंगल में रहता है और ये जंगल का बहुत विशाल जानवर है और ये शिकारी है, मांसाहारी जानवर है बच्चों, है ना। चलो ये तो बहुत भयंकर जानवर है। चलो इसे यहाँ पर रखते हैं। अरे ये क्या, यहाँ पर तो और सारे जानवर बहुत सारे हैं, ये देख लो बच्चों, है ना। चलो और क्लीन करते हैं, देखते हैं क्या है और क्या है भाई। ओहो, ये क्या है, इसे भी क्लीन करते हैं। चलो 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 चलो, ओहो, चलो इसे भी क्लीन करते हैं। क्लीन हो जा भाई, क्लीन। सकला का बम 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 बूम। वाह, ये तो एलिफेंट है बच्चों, है ना। ये देख लो। ओहो ओहो, ये तो ये एलिफेंट है और ये भी जंगल में रहती है ना बच्चों। वाह, क्या बात है। तो ये एलिफेंट है, ये देख लो बच्चों। एलिफेंट फिश हाथी होती है और ये जंगल में रहती है। चलो इसे भी यहाँ पर लाइन में लगाते हैं। ओ वाह, यहाँ पर इतने सारे जानवर हो गए हैं हमारे पास। चलो और हम क्लीन करते हैं और देखते हैं कि क्या है ना बच्चों। तो चलो ये देखते हैं ये क्या है। चलो ओ क्लीन हो जाओ भाई, क्लीन कर लेते हैं पहले। हो, ये क्या है, ये तो मुर्गा है बच्चों, ये देख लो। ओहो, और ये इसका, ओहो, ये क्या है, ये इसका तो वो है भाई। चलो इसके ऊपर का है, चलो इसे फिक्स कर देते हैं, है ना बच्चों। वाह, ऐसे ही रहता है ना मुर्गे का, ऐसे। ओहो, ये देख लो। चलो इसे भी लाइन में यहाँ लगा देते हैं। क्लीन करने के बाद पता चलता है ना बच्चों। तो चलो यहाँ पर इसको भी हमने लगा दिया, मुर्गे को भी। और देखते हैं कि क्या है हमारे पास। तो चलिए इसे देखते हैं ये क्या है। चलो क्लीन करते हैं। क्लीनिंग क्लीनिंग क्लीनिंग, जल्दी से क्लीन हो जाओ भाई, साफ हो जाओ। वाह, ये तो गेंडा है बच्चों, ये देख लो। वाह, ये कैसा गेंडा है, ये भी तो जंगल में रहता है ना। हो वाह, और ये भी बहुत विशाल जानवर होता है बच्चों, ये देख लो गेंडा। हो वाह, ये कैसा है बच्चों। चलो इसे भी यहाँ लगाते हैं, ये भी बहुत खूंखार जानवर वैसे होते हैं सब, है ना। चलो देखते हैं और क्या है। हो वाह, एक ये बच्चा है। चलो इस पानी के अंदर भी देखते हैं। तो चलो इसे भी क्लीन करते हैं। क्लीन, हो वाह, ये तो शेर का बच्चा है, ये तो जंगल का राजा होता है भाई। ये देख लो, लायन है, लायन का बच्चा, लायन किड्स, है ना। ओह वाह, और ये ग्रीन कलर का बहुत खूबसूरत दिख रहा है ना बच्चों। चलो इसे भी हमने क्लीन कर दिया। और यहाँ ओह, पहले से भी यहाँ ये देख लो, एक येलो कलर का है तो एक ग्रीन कलर का शेर का बच्चा, ये देख लो। ओह माय गॉड, इस हमारे पास इतने जानवर हो गए।
चलो एक और बच्चा है, इसको भी देखते हैं क्लीन करके। तो चलो। ओहो, सारे गंदे हो गए थे, है ना बच्चों। ओहो, ये तो कुत्ता है भाई, जंगली कुत्ता है। ओ भाई, ये तो डॉग है ना, डीओजी डॉग, पता है ना बच्चों। चलो इसे भी ले चलते हैं। ओ वाह, क्या बात है भाई। चलो इसे हमने कर लिया क्लीन और यहाँ पर लगा देते हैं। तो ये देखिए हमारे पास इतने जानवर हो गए, है ना। ओ वाह।